अस्सलामुअलैकुम नाजरीन और सामीन। आज जो मैं नुस्खा लेकर आया हूँ वो हर किस्म की खांसी के लिए बेहद मुफीद और आसान और सस्ता नुस्खा है। आपने करना ये है कि सिर्फ 3 चीजें लेकर आनी है, किशमिश, मलट्ठी और सुहागा। 3 चीजें लाकर सुहागे को तवे पर गर्म करना है। वो थोड़ा सा पानी छोड़ेगा और फिर खुश्क हो जाएगा। इसको फिर पीस लेना है। और मलट्ठी को भी आप ये लकड़ियां देख रहे हैं, लकड़ियां सी नजर आ रही हैं, इनको आपने जब पीस कर छान लेना है तो इसका सफूफ निकल आएगा। तो आपने ये मलट्ठी और सुहागा आपस में मिक्स कर लेना है और किशमिश जो है उसको कूट कर इसे इतनी मिकदार में मिक्स करनी है कि ये गोलियां बन जाएं। तो आपने चने के बराबर गोलियां बनाकर रखनी है। तो इनकी मिकदार ये है कि ये तीनों चीजें आप बराबर वजन ले लें तो उससे आप ये बना सकते हैं। खांसी में आपने ये गोलियां सिर्फ चूसनी है और 2-3 टाइम गोली को दिन में चूसें। इंशाल्लाह 2-3 दिन के अंदर ही खांसी को मुकम्मल फायदा होगा। दुआओं में याद रखिएगा। हो सके तो इस वीडियो को सवाब की नियत से शेयर जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।